तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं गीज़र को क्लीन करने के लिए। सबसे पहले इसे हम कट कर देते हैं। इसका वायर जो कनेक्शन है स्विच के द्वारा इसे निकाल देते हैं और उसके बाद जो पानी का पाइप है उसे हम खोल देते हैं। उसके बाद रबर की ग्रिप एक इसमें दी गई है। ये 6 लीटर का गीज़र है। उस रबर के ग्रिप को निकालना पड़ेगा और उससे पहले जो पेंच ऊपर दिए गए हैं उसे हम ढीला कर लेंगे। इस गीज़र में प्रॉब्लम आ गई थी। प्रॉब्लम ये आई थी कि ये पानी आउट नहीं करता था। तो मैंने YouTube पे देखा तो इसमें पता चला कि शायद अंदर कुछ कैल्शियम वगैरह जम जाते हैं, जिसकी वजह से पाइप अंदर की ब्लॉक हो जाती है। तो उसी की क्लीनिंग करने के लिए मैं इस गीज़र को खोल रहा हूँ। कई दिनों से ये प्रॉब्लम आ रही थी, पानी निकलता ही नहीं था। पेंच को ढीला कर दूं ताकि कवर हमें पैनल उसका पहले निकल जाए। पैनल निकल जाने के बाद फिर देखेंगे कनेक्शन को कैसे छटकाया जाए। जैसा कि आप देख रहे हैं पैनल तो मैंने निकाल दिया है। इसके स्क्रूज जो हैं वो सही ढंग से आप रखें ताकि दोबारा आपको टाइट करने पर मिल जाएं। क्योंकि ये मैं पहली बार कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा समय लग रहा है। ये जो रबर की ग्रिप है ये थोड़ा दिक्कत कर रहा है इस पैनल को निकालने के लिए। रबर की ग्रिप को खींचकर निकाल लेंगे पहले और इसे साइड में रख देंगे और इसको धीरे धीरे नीचे की तरफ खींचेंगे ताकि गीज़र से पैनल निकल जाए। क्योंकि ये वायर प्रॉब्लम कर रहा था, इसको ढीला करना पड़ेगा और तभी ये पैनल थोड़ा नीचे आ सकेगा। तो पैनल नीचे आ गया है। अब इसमें मुझे कनेक्शन देखना है, तो नज़दीक करते हैं कैमरा ताकि आप लोग भी देखें। तो बस इसमें ध्यान रखना है कि कौन सा वायर आपने कहाँ से निकाला है और फिर बाद में उसे उसी जगह पे जोड़ देना होगा। तो यही जो पाइप है ये ब्लॉक है अंदर से, इसी को हमें साफ़ करना है। तो अंदर जो रॉड है उसे निकालने की कोशिश करेंगे। जो एलिमेंट जिसे बोलते हैं जो गर्म करता है पानी। तो मुझे कुछ खास अभी समझ में आ नहीं रहा है। अब अंदर जो नट दिए गए हैं उन्हें किस प्रकार से खोला जाए, तो मैं एक पकड़ की मदद से उसे खोलने की कोशिश करूंगा। और उससे पहले मैं अपने कनेक्शन को ध्यान में रख लूं कि कौन सा कनेक्शन मुझे छटकाना है ताकि रॉड को मैं आसानी से निकाल सकूं। रॉड को निकालने के लिए थोड़ा सावधानी बरतना पड़ता है क्योंकि ये टूटने का इसमें डर रहता है। तो मुझे मिल गया है नट, उसे मैं ढीला करूंगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है एक वीडियो ज़रूर बना लें इस तरह की, ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो कि कौन सा कनेक्शन मैंने कहाँ से निकाला है। उससे बहुत मदद मिल जाती है। ये एलईडी दी गई है जो कट आउट और लाइन इन बताता है। और ये अंदर से पता नहीं क्या है रॉड, मैं इसे खींच लिया हूँ, अंदर से निकल गई है। इसको मैं साइड में कर देता हूँ।
ध्यान से, ताकि उसी होल में फिर से मैं उसे फिट कर सकूं। और धीरे धीरे मैं अपने नट को निकाल रहा हूं। अब ये कनेक्शन है हीटर वाला, इसे मैं चेक कर रहा हूँ कि कौन सा कनेक्शन कहाँ पे जुड़ा है। तो वीडियो मैंने कर ली है ऑलरेडी, तो इस वजह से मुझे छटकाने में दिक्कत नहीं हुई। मैंने इसे निकाल दिया है, दोनों कनेक्शन मैंने छटका दिया है, ताकि रॉड निकल जाए जल्दी से। और नट को ढीला करते ही अंदर से पानी निकलना शुरू हो गया है, कुछ पानी बचे थे उसमें। फ़िलहाल अभी भी मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं इसे कैसे निकालूं। करते हैं कोशिश। फ़िलहाल मैंने इसे ढीला तो कर दिया है, पानी भी निकल रहा है, लेकिन ये रॉड निकलेगी कैसे ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है। मुझे लगता है साइड में जो नट दिए गए हैं 5 या 6 हैं, उन्हें भी मुझे निकालना पड़ेगा, तभी लोहे की रॉड, हीटर की रॉड निकलेगी। फ़िलहाल मैंने इसे ढीला कर दिया है अंदर से, और पानी निकल रहे हैं, और मुझे कुछ कैल्शियम के टुकड़े भी नज़र आ रहे हैं, लेकिन उनसे काम नहीं बनने वाला है, क्योंकि पूरी पाइप ब्लॉक हो चुकी है कैल्शियम से। आउटपुट पानी का बिल्कुल नहीं आ रहा है। बिना उस रॉड को बाहर निकाल कर साफ़ किए काम नहीं बनने वाला है। यहाँ से मैं कुछ चंद टुकड़े ही निकाल सकता हूँ, उससे ज़्यादा और कुछ कर नहीं सकता अभी। तो फिर पानी है, पानी बंद करो ना पहले, उससे कोई मतलब ही नहीं है। शुरू हो गया अंदर से, फिलहाल पूरा पानी निकल जाने देता हूँ। और मैंने पानी ऑन भी कर दिया था, फिलहाल अब बंद कर दिया हूँ। सब कचरा है। आपको भी कैल्शियम के कुछ टुकड़े नज़र आ रहे होंगे, कुछ उन्हें टूट गया निकालने है। की कोशिश कर रहा हूँ पेचकस के द्वारा, लेकिन फ़िलहाल मुझे चंद टुकड़े ही निकाल मिल रहे हैं। अंदर बहुत ज़्यादा पाइप ब्लॉक हो चुकी है, तो उसके लिए मुझे खोलना ही पड़ेगा। मुझे लगता है कि मुझे फिर से इसे तीनों जो स्क्रू मैंने खोले हैं नट, उन्हें मुझे फिर से टाइट करके, और साइड में जो दिए गए बोल्ट हैं उन्हें मुझे खोलना पड़ेगा, क्योंकि देखिए रॉड निकल नहीं रहा पूरी तरह से, और इस तरह काम नहीं बनने वाला है। हालांकि मुझे जो साइड में दिए गए नट हैं उन्हें खोलने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक नट जो है वो
ये मन्ना को बुला दो, प्रॉब्लम मुझे कर रहा खाना है। बनाना 10 बज के जा रहा है। हाँ, बुला दो मन्ना को। मैंने सारे नट खोल दिए हैं, फिर भी अभी मैं इसे प्रेशर कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी ये निकल नहीं रहा है। अभी भी मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है कि ये वास्तव में मैं इसे खींच कर निकाल दूँ या कुछ और भी इसमें तकनीकी लगाऊँ। फ़िलहाल मैंने इसे निकाल दिया है, थोड़ा ज़बरदस्ती करके खींच दिया और निकल गया ये। जैसा कि आप अंदर देख सकते हैं कैल्शियम भरा हुआ है और इस पूरे रॉड पे भी पूरे कैल्शियम जमा हो चुके हैं। तो मैं इसे कनेक्शन जो है इसे मैं और भी छटका देता हूँ, इसे मैं बाहर लेकर जाता हूँ और पूरी तरह से पहले इसे साफ़ करता हूँ। साफ़ करने के बाद मैं इसे पुनः लगाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन ये लग नहीं रहा है। तो मैं इसे, मुझे लगता है पूरा मुझे गीज़र का पैनल ही खोलना पड़ेगा, पूरा बॉक्स ही। तो मैंने पूरा बॉक्स ही खोल दिया है और तब जाके मैं इसे फिट कर पाया हूँ फिर से। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने पूरा बॉक्स ऊपर से निकाल दिया और तब जाके देखिए कचरा देखिए कितना निकला हुआ है, बहुत ज़्यादा। और फिर मैंने इसे जैसा कि वैसा फिट कर दिया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें। मिलते हैं।